लो जी सर जी, सर इसको सर में लगी हुई है, ये देखो सर। रिकमेंड करा है सर, मेरे पास वो भी होगा। दिखा दे सर को, उतर जा सर। मेडिकल हम साथ लेके थोड़ी चलेंगे सर, हम आपसे झूठ थोड़ी बोलेंगे। हेलमेट वगैरह ये डालता ही है तो लेनी पड़ेगी फोन में। नहीं सर, फोटो अगर फोन में होती तो हम आपको बता देते। मैं आपको दिखाता हूँ सर, बाइक एक्सीडेंट। या तो आरसी दो या लाइसेंस दो, नहीं तो बाइक सर बता, सर आपको बता तो रहा हूँ सर जी, मैं आपसे झूठ बोलूंगा। कॉपी दो, बिना हेलमेट के चलना अलाउड नहीं है। अलाउड नहीं है। कैसे होगी बाइक चीज सर? जे में लेके थोड़ी जा रहे हैं मेडिकल सर, घर पे होगा हैं सर। अब हम मार्केट जाएंगे तो जे में लेके मेडिकल जाएंगे सर, कैसे? सर बाइक पे जाएंगे तो अब हेलमेट क्या सर, वो आप चलान कर दो फिर।